खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू कहाँ करा था? कम से कम दवाइयाँ तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ कहाँ? अरे यार हमने भी खाना खाई। अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। यहाँ नहीं से कोई पाएगा। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अल्लाह उधर कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे क्या बताई पप्पा यार। आओ क्या बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। अरे ऊपर कहाँ चले गए यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हुए रे। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ अंदर आओ, चलो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ भाई। हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमरे आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से तू यार कहाँ बहुरान हो एकदम से? अस्पताल में ना कि खुदा ने खांसी बना दी, एकदम दिमाग खराब कर दिया। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम खाना अरे माफ कर दे बहन। बाहर निकालो। लेटो लेट हो यार तुम यार। ए यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? पता नहीं। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए पापा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे चलो ना। कहाँ है? अरे वो कार पे है यार। पापा तू तो बहुरान है यार, नहीं ले ले भाग उड़ा था। तो मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार वहाँ से पापा। अरे यार वहाँ है कहाँ करा? अरे यार पापा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा? कहाँ लेके जाते हैं हम लोग? उतार रहे हैं बुढ़वा।